हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल पावर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप गूगल का आवाज़ अपने से कैसे बना सकते हैं और टिकटॉक में डाल सकते हैं, जैसे कि आदि धर्मात्मा बनाते हैं अपनी वीडियो में। तो आइए सबसे पहले चलते हैं हम क्रोम में जाने के बाद हम यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च बटन में साउंड टेक्स्ट सर्च करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट में ही आएगा आपको साउंड फॉर टेक्स्ट। तो इसमें क्लिक करेंगे। उसके बाद ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप जो भी लिखेंगे वर्ड, जैसे मैं लिख रहा हूँ आई लव ऋषभ लिखते हैं। देखिए अब दिखा रहा हूँ मैं आपको, आई लव ऋषभ। और फिर यहाँ से अपना चूज़ कर लीजिए जो भी भाषा में आपको बनाना है। मुझे हिंदी में बनाना है, मैं हिंदी में कर दे रहा हूँ। उसके बाद आप यहाँ से सबमिट पे क्लिक कर दें। सबमिट पे क्लिक करने के बाद देखिएगा यहाँ पे आपका बन के आ जाएगा। देखिए I love ऋषभ। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो ये वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।